अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारी वीडियो का टॉपिक इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में है, जो कि हम अपने घर के अंदर खुद बना सकते हैं और अपने बर्ड्स को प्रोवाइड कर सकते हैं, जिससे हमारे बर्ड्स बहुत ही ज़्यादा ठंडे होंगे, उनको काफ़ी हद तक गर्मी की शिद्दत महसूस नहीं होगी, जिसकी वजह से उनमें पानी की कमी भी कम आएगी और वो हेल्दी भी रहेंगे। तो वीडियो की तरफ जाने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं, ताकि उन्हें आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर आपका कोई भी सवाल हो तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर मेंशन करें। इससे पहले मैं कई वीडियोस बना चुका हूं कि बर्ड्स को किस तरीके से गर्मियों में हम रखते हैं, मगर आज की वीडियो में इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में बताऊंगा कि हमें गर्मियों में कौन सी चीजें अपने बर्ड्स को देनी चाहिए जिससे हमारे बर्ड्स हेल्दी रहें। पिछली वीडियोस में मैं आपको बता चुका हूं कि कुछ ऐसी सब्जियां हमें इस्तेमाल करनी चाहिए जिसके अंदर पानी की मिकदार ज्यादा हो, जिससे हमारे बर्ड्स का पानी का लेवल बरकरार रहे। मगर आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में है। हम अपने घर के अंदर ऐसा एक शरबत बना सकते हैं जो कि अगर हम अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करते हैं तो उससे हमारे बर्ड्स की गर्मी की शिद्दत काफी हद तक कम होगी, वो ज्यादा गर्मी महसूस नहीं करेंगे और उनका वजूद ठंडा रहेगा। हर साल मैं अपने बर्ड्स के लिए मुख्तलिफ किस्म के इलेक्ट्रोलाइट्स यूज करता हूँ, जिसमें एक किस्म का इलेक्ट्रोलाइट्स मैं खुद बनाता हूँ और उसे हम नेचुरल इलेक्ट्रोलाइट्स भी कह सकते हैं, क्योंकि वो तमाम की तमाम नेचुरल चीजों से बनता है और इसके कई फायदे हैं, इवन दो कि इंसान भी इसको इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए हमें कुछ चीजों की जरूरत होगी। सबसे पहले हमें लेना है 1 लीटर पानी। इस पानी को हल्की आग के ऊपर रखें और इसे गर्म करते रहें। इसके अंदर आपने 50 ग्राम चीनी डालनी है और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करना है। जब ये थोड़ा गर्म हो जाए तो इसके अंदर आपने डालना है 100 ग्राम आलू बुखारा और इसके साथ आपने डालना है 100 ग्राम इमली और इसके अंदर 1 चम्मच नमक भी डाल दें। अगर आपके पास काला नमक हो तो वो भी आप डाल सकते हैं और अगर लाहौरी नमक हो तो वो भी आप डाल सकते हैं। कोई भी नमक जो आपको मुयस्सर हो वो आप इसके अंदर डाल लें। इन चारों चीजों को अच्छे तरीके से पानी के अंदर बॉयल करें। इसे अच्छे तरीके से उबालने के बाद चूल्हे के ऊपर से उतार लें और इसे किसी छाननी या किसी कपड़े के जरिए अच्छे तरीके से छान लें, ताकि सिर्फ और सिर्फ शरबत रह जाए। इस शरबत को आप किसी क्लोज कंटेनर के अंदर रख के फ्रिज के अंदर 1 महीने तक इसे स्टोर भी किया जा सकता है। इसे इस्तेमाल करने का तरीका ये होगा कि जब कभी भी आप अपने बर्ड्स को पानी मुयस्सर करते हैं तो उसके अंदर आप इसे मिक्स कर लें। मिसाल के तौर पे अगर आपके पास बर्ड ज्यादा हैं और आप 1 लीटर तक का पानी इस्तेमाल करते हैं तो 1 लीटर के अंदर आप 1 कप ये शरबत मिक्स करके डाल लें। और अगर आपके पास बर्ड कम है और आप 1 पोट इस्तेमाल करते हैं तो आपको चाहिए कि 1 चम्मच 1 पानी के पोट या 1 पानी के ड्रॉपर के अंदर मिक्स करके अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करें। ये एक नेचुरल चीज़ है, आप इसे हफ्ते में 2 मरतबा ज़रूर इस्तेमाल करवाएं। अगर आप इसे प्रोवाइड कर सकते हैं तो आपको चाहिए कि हफ्ते में 4 दिन भी इस्तेमाल करें, क्योंकि इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि आपके बर्ड्स के अंदर का जो टेम्परेचर होगा या अंदर की जो गर्माइश होगी वो कम हो जाएगी। इसका अंदाज़ा आप इस चीज़ से लगा सकते हैं कि जब कभी भी इंसानों को हेपेटाइटिस होता है या फिर उनका SGPT हाई हो जाता है तो वो इस शरबत को इस्तेमाल करते हैं। इस शरबत को इस्तेमाल करने के बाद SGPT या फिर जो बदन की गर्माइश होती है वो ख़त्म हो जाती है। इसलिए अपने परिंदों को ये ज़रूर प्रोवाइड करें और अगर आपका दिल करता है तो आप भी इसमें से पी लें। अगर आप इसे पीना चाहें तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि इसके अंदर थोड़ी सी चीनी की मिकदार ज़्यादा कर लें, क्योंकि ये ज़्यादा मीठा हो जाएगा और आप हस्बे जायका इसमें चीनी की मिकदार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। जब कभी मैं अपने लिए ये शरबत बनवाता हूँ तो उसके अंदर मैं चीनी की मिकदार ज़्यादा कर देता हूँ, क्योंकि मुझे भी ये शरबत बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इसके अलावा और भी कई इलेक्ट्रोलाइट्स हैं जो कि हम नेचुरल तरीके से अपने बर्ड्स को प्रोवाइड कर सकते हैं। आने वाले वक्तों में इसके अलावा मैं और भी वीडियो शेयर करूंगा कि मैं अपने बर्ड्स को और कौन कौन सी चीज़ें देता हूँ जिससे हमारे बर्ड्स हेल्दी रहते हैं और उन्हें गर्मी की ज़्यादा शिद्दत नहीं होती। ये तो थी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें, व्हाट्सअप, फेसबुक और ट्विटर पे इसे जरूर शेयर करें, ताकि बाकी दोस्तों का भी इससे फायदा हो। बाकी जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन जरूर दबाएं, ताकि उन्हें आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। इस रमजान के महीने में अपनी दुआओं में मुझे जरूर याद रखिएगा। अपना और अपने बर्ड्स का अच्छे से ख्याल रखिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।